गाया स्वर्गीय प्रिया संग, भरता प्राणों में राग रंग। कवि कहते हैं कि मैंने ऐसा ही गीत स्वर्गीय, कवि अपनी स्वर्गीय पत्नी की को याद करते हुए कहते हैं कि ऐसा ही गीत मैंने अपनी स्वर्गीय पत्नी के संग गाया था, जो भरता प्राणों में राग रंग, जो उसके प्राणों में आजीवन राग रंग भरता रहा था, अर्थात जो मेरे प्राणों में आजीवन राग रंग भरता रहा था। रति रूप प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदलकर बना मही। मही, मही क्या होती है? धरा, पृथ्वी। तो कवि क्या कहते हैं कि इस समय जो मेरी पुत्री है वो रति रूप प्राप्त कर रहा वही, मेरी पुत्री जो है वो रति के रूप को प्राप्त कर रही थी, अर्थात रति के समान सुंदर लग रही थी। और मेरी पुत्री का यही रति रूप जो था वो आकाश को बदलकर पृथ्वी बनता प्रतीत हो रहा था। आकाश बदलकर बना मही, कि मेरी पुत्री जो रति के तरह सुंदर लग रही थी, रति रूप प्राप्त कर रही थी, उसका वही रति रूप जो था वो आकाश को पृथ्वी में बदलता हुआ प्रतीत हो रहा था। आगे, हो गया ब्याह आत्मीय स्वजन कोई थे नहीं, न आमंत्रण था भेजा गया, विवाह राग भर रहा ना घर, निशि दिवस जाग। क्या कहते हैं? हो गया ब्याह, के हे पुत्री तेरा विवाह हो गया, शादी हो गई। और विवाह कैसा था कि आत्मीय स्वजन, आत्मीय स्वजन, कि अपने रिश्तेदार, अपने लोग, आत्मीय, अपने रिश्तेदार, अपने लोग, स्वजन कोई थे नहीं, कोई भी नहीं थे, ना आमंत्रण, और ना ही किसी को बुलाया गया था। आमंत्रण मतलब बुलाना शादी के ऊपर। ना तो हे पुत्री तुम्हारा विवाह संपन्न हो गया और तुम्हारे इस विवाह में ना तो कोई रिश्तेदार थे, ना सगे संबंधी थे, और ना ही किसी को, ना आमंत्रण, ना ही किसी को बुलाया गया था। विवाह राग भर रहा ना घर, घर निशि दिवस जाग। और विवाह राग, कि विवाह के समय जो गाए जाने वाले गाने होते हैं, गीत होते हैं, वो भी कोई तुम्हारे विवाह में विशेष राग रंग नहीं था। निशि दिवस जाग, निशि मतलब रात, दिवस मतलब दिन, और तुम्हारे विवाह के ऊपर ना ही कोई दिन और रात जगा था। जैसे विवाह में रौनकों में राग गीत गाए जाते हैं और लोग दिन रात जाग करके राग रंग करते हैं, वैसा तुम्हारे विवाह में कुछ भी नहीं हुआ। प्रिय मौन एक संगीत भरा, नव जीवन के स्वर पर उतरा। और हे पुत्री, सर्वत्र हर जगह एक मौन भरा संगीत जो था वो पसरा हुआ था, और नव जीवन के स्वर पर उतरा। और यही मौन भरा संगीत जो था वो नए जीवन के स्वर, इसमें नए जीवन का स्वर जो था वो विद्यमान था। आगे, मां की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। कवि कहते हैं कि हे पुत्री, शादी के समय पर पुत्री को देने वाली जो कुल शिक्षा जो मां देती है, तुम्हें वो कुल की शिक्षा भी मैंने ही दी थी।